हाई अच्छा आप लोग कैसे हैं और अब देखें बहुत इंट्रेस्टिंग और नया टॉपिक में लेकर आई हूँ एपिसोड नंबर थ्री राइपिसोड त्री हो गया बिल्कुल एपिसोड त्री है डोंट फॉल इन लव हां हां बिल्कुल सही डोंट फॉल इन लव यह है Eh 04 के सरीज का तीसरा एपिसोड और हर बार कुछाण के बात होने वाली है यह तीसरा एपिसोड बुछ इसा ही है मैं कह रही हूँ एपिसोड नंबर 3 में डोंट फॉल इन लव क्या होता है तो मैं अपने चंहिंटर चाप्टर से बुक से फैंए न से अब मैं एक तो romantic walks and longer and more romantic dinners falling in love में जम प्यार में पढ़ते हैं तो यह सारी चीज़े करते हैं बड़ा romantic होता है बड़ा rosy होता है बड़ा sweet सा होता है मैं कहते हूं don't fall in love मैं कह रही हूं don't fall in love but rise in love ठीक है falling in love is easy but rising in love is not easy क्योंकि जब भी rising in love करते हैं इसका मतलब है you need to wash clothes clean the house wash vessels scrub the toilet cook four times a day and then some more rising in love का मतलब है putting up with laziness tardiness sloppiness and general uselessness rising in love means putting up with bad breath stinking underarms churnable farts unflushed toilets and unwashed clothes rising in love means pressing tired feet giving back scrubs head oil massages applying ointments on wounds washing pus filled infections cleaning bed sores changing adult diapers and eating only boiled vegetables to give company और बहुत कुछ लिखा हुआ है rising in love का मतलब है love में उठना love में गिरना नहीं प्यार में पढ़ना नहीं प्यार में गिरना नहीं पर प्यार में उठना क्योंकि जब भी हम प्यार में उठते हैं जब भी प्यार में उठते हैं तो प्यार और तगड़ा बनता है और सुन्दर बनता है rising in love का मतलब है कि जब नौकरी चली जाए तब साथ देना जब rising in love का मतलब है जब किसी के साथ हमारा जगड़ा हो तो जाकर के पहले माफी मांगना rising in love का मतलब है कि birthday भूल भी जाएं तो भी नाराज नहीं होना क्योंकि हर दिन हमारा celebration ऐसा हो रहा है जैसा birthday है rising in love का मतलब है कि अगर celebrate ना भी कर पाएं तो लेकिन फिर भी gratitude दिखाना खुश रहना दर्वाजा खोलना एक smile के साथ एक गरम कब coffee के साथ rising in love का मतलब है decent saving रखना काम करना नौकरी करना पैसे कमाना और अपने loved one के लिए life को और comfortable करना इसको कहते है rising in love falling in love तो कोई भी कर लेगा भाई लेकिन rising in love बहुत जादा difficult है तो आज जा करके फिर से अपने इर्द गिर्द में अपने लोगों को देखिए और देखिए are you falling in love और are you rising in love और आप surprise delight हो जाएंगे आप इसे कई लोग जिनको लगता है कि love story जो है वो अधूरा सा है या complete हो गया है या शुरू ही नहीं हुआ है you will realize that all of you have risen in love and if not just fallen in love rising in love का मतलब है कि शाम में बैठ कर जब इर्द गिर्द में हम देखते हैं अपने पास देखते हैं तो अपने चहिते लोगों को देखना और याद रखना की हमने उनके लिए कितना कुछ sacrifice किया है और यह याद रखना की उन्होंने हमारे लिए कितना कुछ sacrifice किया है तो आज का लेसन एपिसोड नमबर त्री का था falling in love it easy so don't fall in love, rise in love और जरूर subscribe करिये इस topic को और अपने आप को और अपने इर्द गिर्द के लोगों को अपने प्यारे से अपने family members को अपने friends को अपने बच्चों को अपने parents को अपने spouses को ध्यान से देखे और देखे कि all of you have not fallen in love, you guys have risen in love विजयी भवा अगले एपिसोड में जरूर मिलेंगे and I know that book का इंतिजार आप कर रहे हैं, बहुत ज़त पब्लिश हो जाएगा तब तक इंजार करें, you have a great day ahead, bye